हाय फ्रेंड, मेरा नाम राज। मैं आज मेरा जो गरुड़ मोबाइल ज्ञान का चैनल में और एक नया अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ, जिसमें आपको मिलेगा कि दमदार नया प्रोडक्ट जो हॉट इन्फिनिक्स हॉट 12 प्ले का और 8,500 के अंदर एक दमदार प्रोडक्ट मिलेगा आपको, जिसमें बजट रेंज में आपको 6000 mAh का बैटरी मिलेगा और बड़ा सा डिस्प्ले, सब कुछ मिलेगा। आज चलिए हम शुरू करते हैं। हम मार्केट को आ गया अभी दमदार प्रोडक्ट जो हम दिखाते हैं आपको, इन्फिनिक्स हॉट 12 प्ले। इसमें आपको 6000 mAh का बैटरी मिल जाएगा और सारे कैमरा 13 मेगापिक्सल का आएगा, डुअल कैमरा विथ आपको 4 GB रैम के साथ प्लस और 3 GB रैम एक्स्ट्रा मिलेगा, मिला के 7 GB रैम मिलेगा आपको। उसमें जो प्रोसेसर दिया है, जो यूनिसॉक का नया प्रोसेसर T610 का ऑक्टा कोर पावरफुल प्रोसेसर, वो उसमें ज़्यादा रिफ्रेश रेट मिलेगा और ज़्यादा गेमिंग बूस्टिंग करने के लिए सब कुछ मिलेगा। उसमें मिल जाएगा 13+2 कैमरे के साथ विथ क्वाड LED फ्लैश, जो आपको शानदार वीडियो और फोटोशूट करने के लिए बेहतरीन होगा। और फ्लैश लाइट जो देगा तो नाइट में अच्छा आप क्लैरिटी के साथ, डिटेल के साथ उसको फोटो क्लिक कर सकते हो।